बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको अदरक की मसालेदार चाय बनाना बताएंगे, जो सर्दी, खांसी, बुखार और ज़ुकाम के लिए निहायत मुफीद है। ये है अदरक का टुकड़ा, 2.5 इंच का है, 3 इंच से थोड़ा कम है। ये गोल मिर्च है, ये ज़ीरा गोटा, और ये धनिया, ये है अजवाइन, और ये है आपका 2-2 इंच की दालचीनी है, 5 पीस लौंग है, ये 5 पीस इलायची है। इसको खोल के डाल देंगे। और यहाँ पर है आपका नींबू, आधा नींबू, और ये थोड़ा नमक, चाय का क्वार्टर नमक, और ये है हनी, डाबर का हनी, शहद। ये नींबू और नमक और हनी हम बाद में तीनों आइटम डालेंगे, पानी पक जाने के बाद। अब हम यहाँ पर लाइटर जलाते हैं। लाइटर जला के ये 2 कप पानी डाल दें। जब ये पानी डाल दिया, 2 कप पानी डाल दिया, अब इसमें तमाम चीज़ें लेके डाल देते हैं। अदरक, गोल मिर्च सब डाल दिया, गोटा ज़ीरा, धनिया, अजवाइन, और ये दालचीनी, लौंग, इलायची, इसको भी इसी तरह से पूरा डाल देंगे। और ये मिश्री, और नींबू, नमक और हनी बाद में डालेंगे, थोड़ा हनी भी डाल देंगे। अब ये पानी आधा कप जब आधा हो जाएगा तब इसको छोड़ देंगे। अब हम इसको हल्के फ्लेम में रख के आधा घंटा तक छोड़ देंगे। फिर जब पानी आधा रह जाएगा तब फिर हम उसमें नींबू, नमक और हनी डालेंगे। ये चाय आप घर में बना के देखिएगा, बहुत बेहतरीन चाय होगी। पानी देखिए थोड़ा पक रहा है, कैसे बॉईल कर रहा है। और इसमें अब हम ये मिश्री जो ली थी इसको भी इसी में ऐड कर दे रहे हैं। इसको ऐड करके फिर चला के थोड़ी देर फिर छोड़ देंगे। के बाद आए हैं, पानी उबल रहा है और आधा भी हो गया। पहले 2 कप डाला था, अब 1 कप हो गया होगा। अब हम चूल्हे का फ्लेम ख़त्म कर दे रहे हैं, बंद कर दे रहे हैं। इसको चूल्हा बंद कर दिया। अब इसको एक छन्नी लिया और एक प्याला लिया है, इसमें छान लेंगे इस तरह से। देखिए छान लिया। अब ये जो बच गया है ना, दालचीनी, ये सब मसाला जो है, अदरक का मसाला, इसमें एक बार और बना सकते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के 1 कप चाय का और बन सकता है, अगर आपने चाहा तब। हम इसमें रख दिया। और अब इसमें हम जो लेके आए थे नमक, नींबू और हनी, ये हनी वो डाल के मिला दे रहे हैं, मिक्स कर दे रहे हैं, ऐड कर दे रहे हैं। नींबू ऐसे छान लिया ताकि बीज इसके अंदर नहीं जाए, अदरक के मसालेदार चाय के अंदर। ये हो गया। उसके बाद ये जो नमक था ये भी इसमें छन्नी हटा के इसमें डाल दिया, और हनी भी ले लिया 2 चमचा, ताकि नज़ला, खांसी, बुखार, जो भी कुछ बीमारी है उससे अल्लाह शफा दे दे। ये देखिए 1 चमचा हुआ। अब ये 2 चमचा इसको ऐसे ऐड कर दिया।
ऐड करने के बाद अब हम ये 2 कप में निकाल लेंगे। 2 कप में निकालने का मकसद ये है कि वो आधा आधा कप हो जाएगा। ये देखिए, ये आधा कप चाय ये बनी मसालेदार अदरक की चाय। और ये आप पी के देखिए और बताइएगा, दूसरों तक पहुंचाइएगा भी, बराए मेहरबानी। अल्लाह हाफिज़।